అన్నా జరుగన్న ఓ భయ్యా ఓ భయ్యా జరుగు గౌరవనీయులు జగత్ ప్రకాష్ నడ్డా గారికి స్వాగతం పెద్ద ఎత్తున కవాతాల ధ్వనులతో స్వాగతం పలకాల్సిందిగా నేను కోరుతున్నాను ఇప్పుడే నగర్ ప్రాంతంలో పెద్ద ఎత్తున రోడ్ షోలు పూర్తి చేసుకొని వారు రావడం జరిగింది వారికి నేను స్వాగతం తెలియజేస్తున్నాను గౌరవనీయులు అడ్డాగారు శ్రీ భూపేంద్ర యాదవ్ గారు శ్రీ హనుమాన్ చంద్ర గారు డాక్టర్ రాహుల్ గారు వేరుకమిటీ రావాల్సిందిగా కోరుతున్నాను श्री पेदाल चंद्रशेखर गारु प्रेसिडेंट फोरम फॉर तेलंगाना टू द स्टेट was instrumental in bringing back the power. In January 2020, he was elected as the BJP president unopposed, and recently, under his chairmanship, the party has won the Bihar Assembly election. Please cooperate. I am honored to introduce our beloved General Secretary of Bharatiya Janata Party, Shri Bhupendra Yadav ji, to you. Shri Bhupendra Yadav ji is an eminent advocate, Rajya Sabha member, and senior general secretary of Bharatiya Janata Party. From 2004 to 2009, he was the general secretary of Akhila Bharatiya Adhyaksha Parishad. He was appointed national secretary of BJP in 2010 and is holding the position of National General Secretary. He was elected to the Rajya Sabha for the first time in 2012 and for the second time in 2018. He has held responsibility in many important elections, including 2017 Uttar Pradesh elections, 2017 Gujarat elections, 2019 Maharashtra elections. Recently, he was in charge of Bihar Assembly elections, in which contrary to all the papers and assessments, the BJP elements won a grand victory. Now, luckily, he is our leader for this election. He also won this election. And Shri Hanuman Chowdhury Garu, జగన్మోహన్ గ్రామ వరకే జంజే ఎండితే వారు మన పద్మశ్రీ అలాగే డాక్టర్ వైసీపీ గారు వారు కూడా ఫేమస్ యునాని డాక్టరు వారు కూడా మన పద్మశ్రీతో సత్కరిస్తున్నాము అందరికీ వందనము జై భారత్ మాతాకి నౌ ఐ కాల్ శేఖర్ గారు టు ఇంటర్వ్యూస్ సోషల్ మీడియా ఇవరంత చదరాల బయటికి అందరూ మధ్యలో కాలు కూర్చుంటుంది మీడియా ఇంపార్టెంట్ వాళ్ళు ఫోటో తీసుకుంటే స్క్రిప్ట్ ఇస్తే తీసుకొని ఇమీడియట్లీ వెళ్ళి కూర్చోండి దయచేసి ఎవరు మధ్యలో కాండాలు లేదు భారతీయ జనతా పార్టీ యొక్క తెలంగాణ రాష్ట్ర అధ్యక్షులు కరీంనగర్ పార్లమెంట్ సభ్యులు శ్రీ బండి సంజయ్ గారు కూడా ఇదే హాల్లో ఉన్నారు ఒక్కసారి అభివాదించాల్సిందిగా అతిథులందరూ కోరుతున్నాం వారి నేతృత్వంలో చాలా వేగంగా తెలంగాణ బిజెపి పురోగమిస్తున్న సంగతి మీ అందరికీ తెలిసిందే శ్రీ సత్యకుమార్ గారు భారతీయ జనతా పార్టీ అఖిల భారత కార్యదర్శి వారు కూడా ఒకసారి మీకు అభివాదం చేస్తున్నారు
श्री बाबा गारु విశాఖపట్నం పట్టభద్రుల నియోజకవర్గం నుంచి ఎమ్మెల్సీగా గెలిచారు. యువకులు వారికి కూడా నేను స్వాగతం తెలియజేస్తున్నాను. గౌరవనీయులు కిషన్ రెడ్డి గారు, హోంశాఖ సహాయ మంత్రులు వారు కూడా ఈ సభలో ఉన్నారు. వారు కూడా ఒకసారి అభివాదం తెలియజేస్తున్నట్టుగా కోరుతున్నాను. గౌరవ కిషన్ రెడ్డి గారు, ఈ సభా కార్యక్రమానికి హైదరాబాద్ మహానగరానికి సంబంధించినటువంటి వివిధ రంగాల సంబంధించినటువంటి పంపులను ఇవ్వడం జరిగింది. ఇది రాజకీయ సభ కాదు. అందుకోసం మేము ఏ రకమైన పార్టీ సింబల్ కానీ పార్టీ పేరు కానీ In January 2020, he was elected as the BJP president unopposed, and recently, under his chairmanship, the party has won the Bihar assembly election. Please cooperate. I'm honored to introduce our beloved General Secretary of Bharatiya Janata Party, Sri Bhupendra Yadav ji, to you. Sri Bhupendra Yadav ji is an eminent advocate, Rajya Sabha member, and senior General Secretary of Bharatiya Janata Party. From 2004 to 2009, he was the General Secretary of Akhil Bharatiya Advaita Parishad. He was appointed National Secretary of BJP in 2010 and is holding the position of National General Secretary. He was elected to the Rajya Sabha for the first time in 2012 and for the second time in 2018. He has held responsibility in many important elections, including 2017 Uttar Pradesh election, 2017 Gujarat election, 2019 Maharashtra election. Recently, he was in charge of Bihar assembly elections, in which contrary to all the forecasts and assessments, the BJP elements won a grand victory. Now, luckily, he is our leader for this election. He also won this election. And presently, Sri Hanuman Chaudhary Gauru, జగన్ బ్రాహ్మణుడికి జంజే ఎందుకు వారు మన పద్మశ్రీ, అలాగే డాక్టర్ వైసీప్ గారు, వారు కూడా ఫేమస్ యునాని డాక్టరు, వారు కూడా మన పద్మశ్రీతో సత్కరిస్తున్నాము. అందరికీ వందనము. జోహన్ భారత్ మాతాకు. నౌ ఐ కాల్ శేఖర్ జీ టు ఇంట్రడ్యూస్. సోషల్ మీడియా ఇవరంత శబరాలయం వైద్యులు అందరూ మధ్యలో కాల్ చేసి వెళ్ళిపోతుంది. మీడియా ఇంపార్టెంట్ వాళ్ళు ఫోటో తీసుకుంటే స్క్రిప్ట్ ఇస్తూ తీసుకొని ఇమీడియట్ వెళ్ళి కూర్చోండి. దయచేసి ఎవరు మధ్యలో కాల్డాలు ఉండదు. భారతీయ జనతా పార్టీ యొక్క తెలంగాణ రాష్ట్ర అధ్యక్షులు, కరీంనగర్ పార్లమెంట్ సభ్యులు శ్రీ బండి సంజయ్ గారు కూడా ఇదే హాల్లో ఉన్నారు. ఒక్కసారి అభివాదించాల్సిందిగా అతిథులందరూ కోరుతున్నాం. వారి నేతృత్వంలో చాలా వేగంగా తెలంగాణ బిజెపి పురోగమిస్తున్న సంగతి మీ అందరికీ తెలిసిందే. శ్రీ సత్యకుమార్ గారు, భారతీయ జనతా పార్టీ అఖిల భారత కార్యదర్శి, వారు కూడా ఒకసారి మీకు అభివాదం చేస్తున్నారు. శ్రీ బాబా గారు విశాఖపట్నం పట్టభద్రుల నియోజకవర్గం నుంచి ఎమ్మెల్సీగా గెలిచారు. యువకులు వారికి కూడా నేను స్వాగతం తెలియజేస్తున్నాను. గౌరవనీయులు కిషన్ రెడ్డి గారు, హోంశాఖ సహాయ మంత్రులు వారు కూడా ఈ సభలో ఉన్నారు. వారు కూడా ఒకసారి అభివాదం తెలియజేస్తున్నట్టుగా కోరుతున్నాను. గౌరవ కిషన్ రెడ్డి గారు, ఈ సభా కార్యక్రమానికి హైదరాబాద్ మహానగరానికి సంబంధించినటువంటి వివిధ రంగాల సంబంధించినటువంటి పంపులను ఇవ్వడం జరిగింది. ఇది రాజకీయ సభ కాదు. అందుకోసం మేము ఏ రకమైన పార్టీ సింబల్ కానీ పార్టీ పేరు కానీ Thank you.
प्रदेश अध्यक्ष श्री संजय बांडू जी, हमारे बीच में उपस्थित केंद्रीय गृह राज्य मंत्री श्री कृष्ण रेड्डी जी, हैदराबाद के सांस्कृतिक सामाजिक शैक्षिक और बौद्धिक जगत का प्रतिनिधित्व करते मंच पर उपस्थित सम्माननीय डॉक्टर वाहिद जी, सम्माननीय हनुमान चौधरी जी, मेरे सामने उपस्थित हैदराबाद के सभी गणमान्य नागरिक हैं। आज जो ये कार्यक्रम का हमने आयोजन किया है, ये वास्तव में चेंज फॉर हैदराबाद के लिए है। हम लोगों को लगता भी है कि चेंज किस लिए, जब देश के संविधान को बचाने के लिए डायनेस्टी और डेमोक्रेसी का चुनाव करना हो तो मुझे लगता है डेमोक्रेसी को बचाने के लिए हैदराबाद में चेंज करना चाहिए। जब ये लगता है
करप्शन और गवर्नेंस में से क्या चलेगा, तो गवर्नेंस को बचाने के लिए चेंज करना चाहिए। जब ये लगता है कि आम गरीब आदमी के तक सरकार की योजनाओं को बचाने के लिए क्या करना चाहिए, तो मुझे लगता है कि बुद्धिजीवी वर्ग को अपने घरों से बाहर आकर के एक ऐसी सरकार को बनाना चाहिए जिसका लक्ष्य आम व्यक्ति तक सरकार का पूरा पैसा पहुंचाने का संकल्प हो और उसके लिए चेंज करना चाहिए। हम सब लोगों की आज एक विशेष भावना है कि भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय जगत प्रकाश नड्डा जी इस बौद्धिक विषय पर हम सब लोगों के साथ एक डायलॉग करें, कम्युनिकेशन करें। सामान्यतः जब चुनाव चलते हैं तो हम समाज के सब वर्गों को एड्रेस करते हैं, लेकिन जो वर्ग अपने आप को इंटेलेक्चुअल कहता है, बौद्धिक कहता है, शैक्षिक कहता है, उसकी लोकतंत्र को बचाने के लिए उसकी क्या भूमिका हो सकती है? मुझे लगता है जगत प्रकाश नड्डा जी हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी के अलावा हमें कोई ऐसा एक नेतृत्व के रूप में उनसे अच्छा कोई नहीं हो सकता जो इस विषय पर हमको संबोधित करे। माननीय जगत प्रकाश नड्डा जी का छात्र राजनीति में बिहार से लेकर हिमाचल तक एक बड़ा अनुभव रहा है। उन्होंने छात्रों में राष्ट्रवाद की विचारधारा को लेकर के उस समय जब हिमाचल यूनिवर्सिटी में वामपंथियों का गढ़ बना करता था, वहां पर राष्ट्रवाद के विषयों और भावनाओं को स्थापित करके हिमाचल में विश्वविद्यालय में राष्ट्रवाद के बीज का बीजारोपण किया। ऐसे माननीय नड्डा जी हमारे बीच में। भारतीय जनता पार्टी ने भी पार्टी के युवा मोर्चा के राष्ट्रीय अध्यक्ष, हिमाचल में विपक्ष के नेता, उसके बाद हिमाचल सरकार में मंत्री और उसके बाद मंत्री पद को छोड़कर के, बहुत कम राजनीति में ऐसा होता है कि व्यक्ति मंत्री पद छोड़ता है, लेकिन मुझे अच्छी तरह ध्यान है, मैं आज विनम्रता से कहना भी चाहूंगा कि 2010 में भारतीय जनता पार्टी की एक नई पीढ़ी को आगे बढ़ाने का जब अवसर आया तो माननीय नड्डा जी ने हिमाचल में मंत्री पद को छोड़कर संगठन का काम करना स्वीकार किया। पार्टी के राष्ट्रीय महामंत्री के रूप में विभिन्न प्रदेशों में संगठन की योजना, संगठन की भावना को खड़ा किया। भारतीय जनता पार्टी की शीर्ष संस्था पार्लियामेंट की बोर्ड के सचिव के रूप में काम किया और उससे आगा माननीय मोदी जी के मंत्रिमंडल में रहते हुए आयुष्मान जैसी योजना को, जिसमें 5 लाख रुपए का एक गरीब आदमी को इलाज और देश में एम्स की जो एक श्रृंखला स्थापित करी है उसको करने का अभूतपूर्व कार्य माननीय जगत प्रकाश नड्डा जी ने किया। छात्र जीवन के आंदोलन, शैक्षिक आंदोलन, युवा मोर्चा के कार्यकर्ता के रूप में भूमिका, हिमाचल के विपक्ष के नेता के रूप में भूमिका, हिमाचल के मंत्रिमंडल के रूप में भूमिका, भारतीय जनता पार्टी के संगठन का कार्य करते हुए केंद्र में माननीय मोदी जी की सरकार में माननीय नड्डा जी ने प्रशासनिक भूमिका का निर्वाह किया। और आज कोरोना के संकट में जब हमें लगता था कि राजनीति के स्तर पर हम लोगों के साथ कम्युनिकेशन कैसे कर सकते हैं, हम अपने पार्टी के संगठन को किस प्रकार से लोगों के साथ जोड़ सकते हैं, तो माननीय जगत प्रकाश नड्डा जी ने कोरोना के इस काल में मुझे लगता है 1000 से ज्यादा मीटिंग में पार्टी के जिला स्तर तक के कार्यकर्ता को करते हुए कोरोना के काल में सेवा ही संगठन का नारा देते हुए घर घर तक कार्यकर्ताओं को जोड़ने का काम किया। और डिजिटल क्रांति का भी पार्टी के संगठन में कैसा उपयोग कर सकते हैं हम लोगों के लिए एक बड़ा आदर्श प्रस्तुत किया। और इसलिए मैं अपना विषय ना कहते हुए मैं आप सब की ओर से, क्योंकि आमंत्रण माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी को मिला है, चेंज फॉर हैदराबाद और चेंज फॉर हैदराबाद के जो हमारे मुख्य बिंदु है, लोग ये कहते हैं कि भारतीय जनता पार्टी एक स्थानीय निकाय के चुनाव को इतना महत्वपूर्ण मान करके लड़ती है क्योंकि
स्थानीय निकाय की पावर भी भारत के संविधान के अनुच्छेद 243 में आती है और संविधान की हर भावना को सम्मान करते हुए लोकतंत्र को निचले स्तर तक मजबूत करना है। इस भावना को लेकर के नड्डा जी ने इतनी मजबूती से चुनाव को लड़ने का काम किया है। आज वो हमारे बीच में उपस्थित है और इसलिए मैं खुद आप सबकी तरफ से उनसे आग्रह करना चाहता हूं कि माननीय जगत प्रकाश नड्डा जी आए और चेंज फॉर हैदराबाद का जो विशिष्ट प्रबुद्ध दल है उन सबको एक मार्गदर्शन में प्रबोधन देकर लोकतंत्र में हम सबकी सहभागिता मजबूती के साथ बने, हम सबको संबोधित करें। एक बार जोरदार तालियां बजाकर स्वागत करें माननीय जगत प्रकाश नड्डा जी। तो का सोलह साल वैक्ट गीत की సంఖలై కరారండీ వందే మాతర ప్రళయ గర్జనల ప్రకంపనాలేదా ఆ ప్రచండ రూపంపనలేదా ప్రకృతి మరియు ప్రాణకోటిన వేసుకున్నదలేదా ఆ ప్రేమ బంధమోపనలేదా మాతృభావన మాసిన నాడు మమకారం తుడి చేసిన నాడు మాతృభావన మాసిన నాడు మమకారం తుడి చేసిన నాడు మనుగడలేదు మహియే లేదు మనుగడలేదు మహియే లేదు మన జీవితమున అర్థమే లేదు జాతి గౌరవం పెంచండి స్వాభిమానము పంచండి సమగ్ర భారత నిర్మాణానికి సంఘలై కరారండి సంగీతం సాహిత్యం నృత్యం సకల కలలను కనలేదా ఆ సారస్వతమే వినలేదా వైద్యం విద్యా వృత్తులలోని ప్రావీణ్యతలను కనలేదా ఆ వేద ఘోషలను వినలేదా జ్ఞాన సంపదను వదలిన నాడు ఘన చరిత్రమే తెలియని నాడు జ్ఞాన సంపదను వదిలిన నాడు ఘన చరిత్రమే తెలియని నాడు మనుగడలేదు మహియే లేదు మనుగడలేదు మహియే లేదు మన జీవితమున అర్థమి లేదు జాతి గౌరవం పెంచండి స్వాభిమానము పంచండి సమగ్ర భారత నిర్మాణానికి సంఘలై కరారండి త్యాగము భావం యోగము భోగం సర్వస్వార్థమ వినలేదా ఆ తాపసులను ఇతనలేదా అరివీరుల గుణమాడిన కత్తుల తలతల నురుపులు గమలేదా రణరంగపు ఎత్తులు వినలేదా శౌర్య భావన మాసిన నాడు వీరుల కథలను మరచిన నాడు శౌర్య భావన మాసిన నాడు వీరుల కథలను మరచిన నాడు మనుగడలేదు మహియే లేదు మనుగడలేదు మహియే లేదు మన జీవితమున అర్థమే లేదు జాతి గౌరవం పెంచండి స్వాభిమానము పంచండి సమగ్ర భారత నిర్మాణానికి సంఘలై కరారండి ఈ దేశము ఈ దేహం మనడే ఆత్మభావమే కనవలరా ఆ నవనాదముల వినవలరా ఈ ధర్మం సంస్కార పురుదిరం నరములలో పరుగెత్తవలనురా నవతేజమును గనవలరా ఈ ఘనతే నీ భవిత నిలుపురా నీకోసం నీ జగతి వేచరా ఈ ఘనతే నీ భవిత నిలుపురా నీకోసం నీ జగతి వేచరా మనుగడ మనదే మహిది మనదే మనుగడ మనదే మహిది మనదే
मन जीवित मुनकर्थम मनमे जाति गौरवंतुं संदि स्वाभिमानं पंसंदि समग्र भारत निर्माणानिकि संघलैयि करारंडि समग्र भारत निर्माणानिकि संघलैयि करारंडि संघलैयि करारंडि धन्यवाद जनों श्री जगत प्रकाश अटल हमारे मंच को सुशोभित करते हुए सम्मानीय हनुमान चौधरी प्रदर्शन हमारे राजेंद्र कुमार जी को पूर्वी है जम्मू कश्मीर के हमारे भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश के अध्यक्ष श्री संजय बंडी जी हमारे किशन रेड्डी जी भारत के गृह राज्य मंत्री हमारे प्रियंका शंकर राव जी और हमारे सम्मानित मंच के सभी सदस्य और यहाँ इतनी बड़ी संख्या में चल रहा है हमारे हैदराबाद के सभी वरिष्ठ सज्जन वृंद माताएं बहने मेरे युवा साथी और मीडिया के आज मेरा यह सौभाग्य है कि मुझे हैदराबाद की प्रमुख जनता से वार्तालाप करने का बातचीत करने का मौका मिला भूपेंद्र यादव जी बहुत अच्छे सुंदर शब्दों में चेंज फॉर हैदराबाद इस विषय को उन्होंने आपके सामने रखा और उसके साथ साथ उन्होंने भी बताया कि चेंज इसलिए करने की आवश्यकता मैं जब यहां आया तो वहां के बालाजी कंपनी को नमन करता हूं जहां हाउस ऑफ पिलर के एमपी को नमन करता हूं बिरला मंदिर को नमन करता हूं वहीं मैं हैदराबाद की प्रमुख जनता को भी अभिनंदन करता हूं वंदन करता हूं और नमन करता हूं ये चुनाव का समय है और चुनाव की दृष्टि से हम सबके बीच में हमारे विचार चुनाव में किस तरीके से किस लिए हम यशस्वी हो इस पर चिंतन करना इस पर बातचीत करना बहुत ही आवश्यक है और जब मैं चुनाव के बारे में चर्चा करता हूं तो सबसे पहले तो तेलंगाना की जनता को मैं धन्यवाद देता हूं कि आपने हाल ही उपचुनाव में दिवाकर भी पर्चम लहराया है और कमल खिलाया है इसलिए मैं आपको बधाई दी वहीं आपको मैं बिहार के चुनाव में जो जीत हासिल हुई उसके लिए भी बधाई भी देता हूं अभिनंदन भी करता हूं क्योंकि आप लोगों का आत्मिक प्यार हम सबको मिलता रहा और भूपेंद्र यादव जी जो वहां के प्रभारी थे उन्होंने बिहार को फिर से जीत कर 15 साल की जीत पर फिर से 5 साल की मोहर लगाई है इसके लिए मैं इनको भी बधाई देता हूं और आप सब लोग मित्रों हम लोग लगभग 110 सीटों में बिहार में चुनाव लड़े और उसमें से हमने 74 सीटें जीती हमारा स्ट्राइक रेट 7% था यह हमको समझ आता है उसी तरीके से हमारा वोट शेयर 19.5% और यह सब इस बात को बताता है कि मोदी जी के विकास का द डेवलपमेंट एजेंडा ऑफ मोदी जी और वहां से झंडा राज्य निकालना वहां से अरब अरब को निकालना और मोदी जी के विकास बात पर मोहर लगाने का यह प्रमाण है इस बात को हमको समझना चाहिए इसके साथ साथ अगर हम देखें तो फिर चाहे वो राम जन्मभूमि हो आज को 370 हो फिर चाहे वो वहां पर विकास ये सब बिहार मित्रों मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूं 5 साल पहले मोदी जी ने बिहार को पैकेज दिया था 1,25,000 करोड़ लोग अपने
भूल जाते हैं और सोचिए जी का प्रमुख। लेकिन भूलो में आते को याद कराकर 1,25,000 करोड़ के ऊपर 40,000 करोड़ का बिहार का रास्ता दिया, या भी उन्होंने जनता के सामने रिपोर्ट का रखा हुआ। दिस इज द चेंज इन द वर्किंग कल्चर, दिस इज द चेंज इन द स्टाइल ऑफ कल्चर। इसलिए मोदी जी ने पॉलिटिक्स को रीडिफाइन कर दिया और नया दिया कि आप जनता के मन में जाओगे तो काम के साथ जाओगे, सिफारिश किया गया। और इसीलिए मैं बड़े गौरव से बात कर सकता हूं कि बिहार के विकास का साथ को दिखाया। लेकिन चुनाव से बिहार मोदी जी के नेतृत्व में चुनाव आते गुजरात में ये आप गुजरात में आप है आपको भारतीय जनता पार्टी की झूली हमारे भारतीय जनता पार्टी की। आप यहां एक चुनाव निर्वाचन हुआ ऐसा समाचार है यहां से आप चुनाव केरल में मध्य प्रदेश में और मणिपुर में 4,000 यानी गुजरात से लेकर के मणिपुर तक और मणिपुर से लेकर के तेलंगाना तक भारतीय जनता पार्टी का कमल खिला है। इस बात का और जब मैं इस बात को आपसे शेयर करता हूं तो हमको यह भी समझना चाहिए कि क्यों भारत की जनता भारतीय जनता पार्टी को बार बार आशीर्वाद दे वाई कमिंग पावर सपोर्ट भारतीय जनता दे आर कमिंग पावर बिकॉज द गुड वर्क डन बाय आवर प्राइम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदी जी आई कंसीडर भारतीय जनता पार्टी अलग है फॉर द पीपल ऑफ द कंट्री। इस बात पर लोगों ने आशीर्वाद दिया यह हमको चलिए। अब मैं अगर विकास की यात्रा की चर्चा तेलंगाना की करूं तो मुझे 2014 भी याद है लगभग 10.5% का शेयर हमने वोट शेयर मिला था और हमने एक लोकसभा चुनाव जीती थी। इन 2019 व्हेन वी वोट वी वोट 3.5% वोट शेयर इन आंध्र प्रदेश तेलंगाना एंड वी वन 4 सीट्स एंड इन गुजरात और 4 लोकसभा सीट जो जीती उसमें केसीआर के डॉटर को भारतीय जनता पार्टी ने 70,000 वोट से हराया है। हमको ध्यान रखना मित्रों मैं आपसे शेयर करना चाहता हूं वाई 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 वर्ल्ड अभी अमेरिका का चुनाव चुनाव का चुनाव पाकिस्तान अब पाकिस्तान में था या मालूम था तो ये जान लेकिन यह चुनाव का मुद्दा बना और ट्रंप को विफलता हाथ हाथ सारा यूरोप जो हेल्थ केयर के लिए बहुत शक्तिशाली है समृद्ध है ताकतवर है लेकिन वह भी अपने आप को कोविड 19 में असहाय पा रहा था। दे वर फीलिंग दैट देयर सिस्टम का कोलैप्स एंड दे आर नॉट एबल टू सस्टेन द हेल्थ सिस्टम। लेकिन हियर प्राइम मिनिस्टर मोदी टुक टुक लेफ्ट द कंट्री फ्रॉम द फ्रंट और 21 करोड़ देश में लेकर के टाइमली लॉकडाउन लेकर के 130 करोड़ की जनता को बचाने का काम डॉक्टर नरेंद्र मोदी ने किया। एंड नॉट ओनली दैट आई कीप ऑन सेइंग उसी आदमी हरी कृष्ण है ना वी हैव ओनली 1,00,000 ऑफ टेस्टिंग लैब विथ 150 सेंटर्स एंड दैट वाज नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी अब
We did not have a political. That was the situation when Modi took a bold decision to lock up. And because of the Prime Minister Modi, there was no manufacturer who was making personal production equipment. There was no manufacturer who was making military. Prime Minister Modi ne lockdown ki avastha mein 15 lakh हमारे लगभग 1600 प्रोफेसर, हमारे डेडिकेटेड हॉस्पिटल्स को 1600 प्रोफेसर एंड मोर देन 4.5 लाख डेडिकेटेड कोविड बेड तैयार हो गए और 3 लाख वेंटिलेटर भारत से तैयार करके दिया इस कोरोना अवस्था में यहां पर. एंड गिविंग दिस फिगर, एंड गिविंग दिस फिगर बिकॉज इंटेलेक्चुअल्स आर सिटिंग इन फ्रंट ऑफ यू. आर नॉट हैविंग होप. You are clear, you are the leader, you can bring the change. And that is why I am doing this such, because you should understand what is the difference between a leader and a leader as well as a Modi. This we have to understand. Clear. I was my health minister. मैं हेल्थ मिनिस्टर रहा हूं. आई नो दैट इन ऑन इंटरनेशनल फोरम्स हाउ इंडिया वाज टेकिंग बिफोर 2014. व्हेन आई बिकेम द हेल्थ मिनिस्टर 2014, India had all the pharmaceutical orders and World Health Assembly, we used to sit at the back eye in India. But when the energy came in Ayushman Bharat, the leader, the director general of World Health Organization, Dr. Tedros, said, "Where is Mr. Nadda? Please come forward and tell the world what has happened in Ayushman Bharat so that it can be replicated." मैं ये आपके सामने इसलिए सारी बातें कह रहा हूँ क्योंकि वी शुड अंडरस्टैंड व्हाट लीडर्स मेक अ डिफरेंस. ये कोरोना क्राइसिस में डॉक्टर टेड्रोस और यूएन के सेक्रेटरी ने कहा दैट मोदी हैज गिवन एन एग्जांपल दैट ही हैज नॉट ओनली एड्रेस्ड हेल्थ इश्यू बट ही हैज आल्सो एड्रेस्ड दी इकोनॉमिक इश्यू एंड ही हैज गिवन एन इकोनॉमिक सफिशिएंस लेवल. ही हैज ट्राइड टू सी दैट हाउ 130 crore people survived during lockdown and he has taken care of that. He has addressed the economic issue. और उसकी जब हम बात करते हैं तो हम ये गौरव के साथ करते हैं. आठ करोड़ बहनों को 3 महीने के लिए एक एक गैस सिलेंडर, तीन गैस सिलेंडर दिए गए. 20 करोड़ बहनों को 5 करोड़ 1500 लॉकडाउन पहुंचाया गया थ्रू डीबीटी जनधन योजना के खाते में और वो महिलाएं इसलिए महिलाएं हर खाते में पूरा की व्यवस्था हो इसलिए किया गया. हम सी द डिफरेंस ऑफ हाउ हाउ लीडर्स फील हाउ द लीडर्स फील दिस डिसिप्लिन. एक प्रधानमंत्री थे कोई राजीव गांधी कहते थे 1 रुपये भेजता हूं 85 पैसे रस्ते में खर्च हो जाता. एक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हुए जिन्होंने लाल किले के प्राचीर से कहा कि जनधन में खाता खोलो, जीरो अकाउंट खाता खोलो एंड वी विल हेल्प यू. और उस समय कांग्रेस पार्टी ने मजाक उड़ाया था कि क्या भारतीय जनता पार्टी के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी लाल किले से खाता खोल जा रहे और ड्यूरिंग लॉकडाउन वेन देयर वाज नो पोस्ट ऑफिस
20 crore women got 5,500 रुपीज डायरेक्टली डिस्पर्स टू द अकाउंट। ये परिवर्तन ला करके दिखाया हुआ है। 80 करोड़ की जनता को 80 करोड़ की जनता को 5 किलो चावल, 5 किलो गेहूं और 1 किलो दाल की व्यवस्था की गई मार्च महीने से लेकर के दिवाली तक। क्योंकि किस तरीके से उनकी चिंता कर रही दिव्यांग भाई, स्पेशली एबल्ड पीपल, विडो, हमारी विधवा बहनें, माताएं और हमारे बुजुर्ग, इनको 1,000 रुपए 3 महीने के लिए पहुंचाने का काम नरेंद्र मोदी जी ने किया। यहां आत्मनिर्भर भारत, ये आत्मनिर्भर भारत क्या है? दिस इज कन्वर्टिंग एन अपॉर्चुनिटी, अवसर को अपना को अवसर से बदलने का तरीका है। कलामी को ट्रेजिडी को एक अवसर और अपॉर्चुनिटी में बदलने का तरीका है। और वो कैसे है कि 3 लाख करोड़ रुपए एमएसएमई सेक्टर में फिर से उनको रिवाइटलाइज करने के लिए देने का प्रावधान है। इतना ही नहीं, इसके साथ साथ 1 लाख रुपए फार्म सेक्टर में खर्च होगा, फार्म यानी एग्रीकल्चर। एंड एग्रीकल्चर में इट डस मनी विल बी स्पेंट बाय द पीपल लाइक द फार्मर्स प्रोड्यूसर्स ऑर्गेनाइजेशन, दे आर एबल टू स्पेंड, दे आर एबल टू डिसाइड हाउ द वैल्यू कैन बी डन इन एग्रीकल्चर सेक्टर, इन द प्रोड्यूस ऑफ एग्रीकल्चर सेक्टर, हाउ टू थिंक अबाउट लिंकेजेस टू द मंडी, उसके लिए वो कैसे काम कर सकते हैं, इसका इंतजाम करने की बात। हमारे 50 लाख स्ट्रीट वेंडर्स को 5 से 10 हजार रुपए उनको मिल सके, इसकी व्यवस्था करें ताकि हम आत्मनिर्भर भारत की दृष्टि से खड़े हो सके और उसकी हम चिंता कर सके, इस बात को शुरू करने का प्रयास है। फ्रेंड्स, हियर आई वुड लाइक टू ऑल्सो अर्ज, आपसे मैं रिक्वेस्ट करूं कि आत्मनिर्भर भारत को वी शुड बी वोकल फॉर लोकल, उसके लिए हमको काम करना, फिर चाहे वो यहां का बिजली क्राफ्ट हो, चाहे वो यहां का बच्ची की एजिंग शो हो, चाहे वो पोचम पंडी का हार्मिंग शो, इस पर हम लोग कैसे गारंटी दे सकते हैं, इस पर हमको काम करना चाहिए और इसका फुल सपोर्ट मोदी जी का है, उसको भी हमको समझना चाहिए। दिस इज ऑल्सो दी स्कीम विच वी हैव कम। फ्रेंड्स, व्हेन आई टॉक अबाउट दी गुड स्कीम्स विच हैज बीन इंप्लीमेंटेड, जिसके कारण लोग आज बारंबार मोदी जी को शाबाशी दे रहे हैं, मोहर लगा रहे हैं और अपनी नीतियों को अपने तरफ से एक साधुवाद दे रहे हैं, उसके कारणों को भी हमको समझना पड़ा। जब हम बात करते हैं, आपको याद होगा प्रधानमंत्री जी ने अगेन 2014 में लाल किले के प्राचीर से कहा था कि स्वच्छता के लिए हमको काम करना, स्वच्छता और उसको भी लेकर कहा था, विशेष करके कांग्रेस ने, कि वह गांधी जी स्वतंत्र हम लाल किला प्राचीर सब राम पास तक लाल किला ही स्वतंत्र स्वच्छता, ये कोई इशू है? आपको जानकर खुशी होगी कि लगभग 11 करोड़ टॉयलेट कंस्ट्रक्टेड और 11 करोड़ का मतलब होता है 11 करोड़ महिलाओं को काम किया। आप सब लोग शहर में रहते हैं, मे भी आपके ध्यान में कितना होगा, लेकिन भारत के गांव हमारी बहनें संसद का इंतजार करती है तो नेचुरल एंड सनराइज करने के पहले वो अपने नेशनल नीड्स को पूरा करती है। ये सिचुएशन यू कैन अंडरस्टैंड, लेकिन घर देखते और ऐसा टॉप ऑफ तेलंगाना 29 लाख इज्जत घर आपने प्रोवाइडेड इन तेलंगाना का जवाब। और आपको मालूम होगा कि मैंने नरेंद्र मोदी जी को इसके लिए अवार्ड दिया, इस स्वच्छता अभियान के लिए उसको अवार्ड दिया। वो हमारे उज्ज्वला एक बात विमेन गॉड गैस कनेक्शन अलाउ सिलेंडर, अब ये भी सिलेंडर नहीं बोलेगी कि आप सिलेंडर दे दिया, दिस इज अ हेल्थ इशू। इसके पहले से लकड़ी के चूल्हे चलते थे तो उसको जो धुआं है करने देती थी लीड लेड टू दी पल्मोनरी डिजीज, बट दे हैव बीन एम्पावर्ड एंड दैट इज हाउ वी शुड लुक टुवर्ड्स दिस एट द फ्रंट। You talk about the Dalai Lama, you talk about Prabhupada, you talk about the Aishwarya Bharat, 50 crore
वोट दिया जाए और हम उसको डिप्लॉय किया गया है। यदि हम सब यहाँ हमने ऑल इंडिया इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेज बीबी नगर में यादवगिरी में इसको खोलने का प्रयास किया गया है एंड 1028 करोड़ रुपीज़ दिस इज अगेन अ गिफ्ट फ्रॉम द प्राइम मिनिस्टर टू द पीपल ऑफ तेलंगाना। सैनिक स्कूल खोलने का प्रयास हुआ है, हैदराबाद को लेकर के आने का प्रयास हुआ है, चाहे वो एनहांसमेंट ऑफ मेट्रो स्कूल और सपोर्टेड बाय द सेंट्रल गवर्नमेंट दैट इज व्हाट वी आर अंडरस्टैंड एंड हम उसके लिए काम कर रहे हैं। मित्रों जब मैं एक बात आपको कहना चाहता हूं, व्हेन वी टॉक अबाउट द हैदराबाद आई वाज एस्टोनिश्ड। मेरे आने से पहले ये कहा गया कि गली के चुनाव के लिए राष्ट्रीय अध्यक्ष नहीं You understand that? Why you are It is a political statement. In democracy, Hyderabad, Delhi, 74 lakh voters, 5 lakh voters, 24 lakh voters, and more than a crore population. Again, go Kanhi. और अगर आपको पूछती है तो आप लिखे हम आपको भ्रष्टाचार के रखने में रूप लेने के लिए ध्यान रखना चाहिए और लड़ाई लड़ेंगे अफ्रंट हो क्या हुआ मी माई टन एंड माई फ्रेंड कौन मी मतलब माई फैमिली दामाद छोटा दामाद बड़ा दामाद और माय फ्रेंड फ्रेंड जोरदार फ्रेंड जोरदार अरे भारत के साथ करो भाई यहां पर 1947 से लेकर के 17 सितंबर 1948 रिमेंबर 1947 15 दामाद 1947 एक चाहे लद्दाख से वहां अपने बॉर्डर से जाने की बात हो चाहे कोरोना से लड़ने का सवाल हो सबसे आगे नरेंद्र मोदी जी ने देश को लीड किया और यहां आप क्या क्या है घर से घर से बताया क्या कि और अब देखो कैसे जीता एग्जाम ये एग्जाम जो वापसी से डर रहा है वह झंका का क्या रहा है। अरे जनता ने वोट जनता की सेवा कर आप आइए भ्रष्टाचार चल रहा है चलेगा चल रहा है वो कौन सा था चालीस करोड़ बत्तीस हजार चालीस बत्तीस हजार एक लाख करोड़ का बनना चाहिए नहीं हुआ भूख भी की हम क्या हुआ आप
और एक प्रश्न है जो भ्रष्टाचार के माध्यम से प्रदेश को एक विश्वविद्यालय देखने डालने का काम करने का काम पकड़ा हुआ है। इसलिए मैं आपको ये निवेदन कर रहा हूं, हैदराबाद की तस्वीर बदलने के लिए बदलने, हैदराबाद की समस्याओं को संशोधनों की स्कीम सीखते रहने की, मेट्रो को फुल सपोर्ट एनहांसमेंट और हम जो उसके साथ भ्रष्टाचार होगा। अगर ये सब रोकना है तो हैदराबाद में भी हर आदमी शब्द नहीं बोलना, एवरी रिस्पेक्टेड रोड, एवरी रिस्पेक्टेड हाउस, हर रिस्पेक्टेड और हमारे लोगों ने भी आपसे वायदे किए हैं, महिला शक्ति के सशक्तिकरण के लिए मेट्रो में चलने के लिए स्त्री सशक्ति की बात की है, सशक्ति की बात की, उसी तरीके से अन्य चीजों के बारे में वायदा कर रहे हैं, हाई क्वालिटी वाईफाई कराने का काम किया, एक एक हैदराबाद जैसे हैदराबाद किस तरीके से सुंदर होता है उसकी चिंता करना चाहता हूं। लेकिन मैं इससे पहले कहता हूं, कोई भी जगह सुंदर तब होती है जब सुंदर रखने वाला ईमानदार होता है और ईमानदार होता है, नहीं तो क्या है? एक लोटा है, एक बकेट है, ऊपर से हम पानी डालते जाएंगे, नीचे छेद होगा, निकलता जाएगा, निकलता जाएगा। तो आपको एक ऐसा बर्तन चाहिए जो सॉलिड हो और उसके बारे में दे सकती है।